हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल स्टडी मटेरियल। और हम इस वीडियो में एसएससी एग्ज़ाम 2022 को लेकर बात करेंगे। देखिए, एसएससी ने एक महत्वपूर्ण नोटिस जारी किया है और वो है आपका टाइपिंग टेस्ट और स्किल टेस्ट को लेकर। तो वीडियो देखते हैं कि किस एग्ज़ाम से रिलेटेड है ये नोटिस। तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए दोस्तों। देखिए, ये है आपका नोटिस, ये है आपका नोटिस, ये है दोस्तों 5 तारीख का नोटिस, 5 का यानी कल का नोटिस है। और सब्जेक्ट क्या है? सब्जेक्ट है आपका कंडक्ट ऑफ एनुअल डिपार्टमेंट टाइपिंग टेस्ट, स्टेनोग्राफी स्किल टेस्ट जो आपकी मांगी गई है 80/100/120 वर्ड पर मिनट। ठीक है ना। एग्जामिनेशन 2022 एंड टाइपिंग टेस्ट एंड DEST फॉर सम पोस्ट ऑफ सिलेक्शन पोस्ट फेज 8 एंड 9 एग्जामिनेशन रजिस्ट्रेशन। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपका जो टाइपिंग टेस्ट है स्टेनोग्राफी के लिए और DEST वगैरह इसके लिए डेट दी गई है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि एनुअल डिपार्टमेंटल टाइपिंग टेस्ट ऑब्लिक स्टेनोग्राफी स्किल टेस्ट जो आपकी दे रखी है ये इज़ टू बी कंडक्ट फ्रॉम 8/7/2023, यानी कि ये आपका परसों से यानी कि 8 जुलाई से ये कंडक्ट होने वाला है। तो इसके लिए आपको देखिए यहाँ पर और डिटेल है। 36 कैंडिडेट्स हैव आइदर नॉट फर्निश्ड दियर मोबाइल नंबर या कंप्लीट मोबाइल नंबर। फर्दर 345 कैंडिडेट ऑब्लिक दियर डिपार्टमेंट्स हैव नॉट फर्निश्ड दियर ईमेल IDs। इसलिए रेस्पेक्टिव डिपार्टमेंटल कैंडिडेट्स आर रिक्वेस्ट टू कीप ए रेगुलर वॉच ऑन द वेबसाइट ऑफ स्टाफ सिलेक्शन कमीशन नॉर्दर्न रीजन फॉर फर्दर अपडेट इन दिस रिगार्ड एंड डाउनलोड कॉल लेटर या एडमिट कार्ड। यहाँ पर लिखा हुआ है कि 6 कैंडिडेट जो हैं सिलेक्शन पोस्ट यहाँ पर दे रखा है। 4 कैंडिडेट इंग्लिश हिंदी टाइपिंग 4 पोस्ट इसके लिए हैं। 1 कैंडिडेट किसके लिए है? इंग्लिश हिंदी टाइपिंग 4 पोस्ट कोड ये है। और 1 कैंडिडेट जो है यहाँ पर पोस्ट कोड दे रखा है इसके लिए NR के लिए है। एंड 13 कैंडिडेट सिलेक्शन 4 पोस्ट फेज 9 एग्जामिनेशन इस पोस्ट के लिए दे रखे हैं हैव आल्सो बीन इंक्लूडेड इन दिस टाइपिंग। सिमिलरली डेस्ट जो है 173 कैंडिडेट के लिए है 4 सिलेक्शन पोस्ट 9 एग्जामिनेशन, जिसमें से 11 कैंडिडेट जो हैं इस पोस्ट के लिए हैं जिसमें मांगी गई है 2000 की डिप्रेशन 15 मिनट में। और 165 जो है इस पोस्ट के लिए हैं जिसमें 3750 की डिप्रेशन 15 मिनट में मांगी गई है। तो सबके लिए अलग अलग दे रखा है क्राइटेरिया। यहाँ पर देखिए देयरफॉर इसलिए ऑल कंसर्न कैंडिडेट में चेक आवर वेबसाइट फॉर फर्दर अपडेट एंड डाउनलोड ऑफ कॉल लेटर या एडमिट कार्ड, यानी कि आप वेबसाइट चेक करते रहिए और अपना कॉल लेटर या एडमिट कार्ड आप अपना डाउनलोड कर लीजिए। तो दोस्तों ये वीडियो थी आज की वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।